बंदर भूखा प्यासा जंगल में भटक रहा था। एक बूंद पानी नहीं था। प्यास से बंदर तड़प रहा था। थोड़ा सा ही पानी मिल जाए। बंदर सूखी जमीन में गड्ढा खोदने लगता है, फिर भी पानी नहीं मिलता है। तभी गड्ढे में शिवजी की मूर्ति मिलती है। बंदर पानी तलाश में आगे बढ़ता है। फिर एक नारियल के पेड़ के पास बैठ जाता है और एक नारियल तोड़ता है और नारियल का पानी शिवजी को चढ़ा देता है। तभी एक चमत्कार होता है। शिवलिंग के पीछे से एक केले का पेड़ निकलता है और पानी की एक धारा निकलती है। बंदर खुशी से केले तोड़कर खाने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।